हाय गाइस, आई एम वरुण एंड आज भी मैं आपको एक बहुत ही सिंपल इंडियन रेसिपी दिखाने वाला हूँ। आज हम बनाएंगे काली मिर्च चिकन। ये एक बहुत सिंपल रेसिपी है जिसको आप इजीली घर पे बना सकते हो एंड बहुत सिंपल इंग्रेडिएंट्स है। इसकी जो ग्रेवी है वो मेन है जिसको आप इजीली बना के स्टोर कर सकते हो बहुत लंबे टाइम तक। एंड अगर आप इसका एक वेजिटेरियन वर्जन बनाना चाहें तो आप चिकन हटा के इसमें कोई भी चॉइस ऑफ वेजिटेबल्स डाल सकते हैं जो एक बेसिक वाइट ग्रेवी में डल सकते हैं। सो लेट्स चेक आउट दिस रेसिपी।